अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगर आपको हिचकी कभी भी आती रहें या पानी बिना पिए आए तो हिचकी टिकाने का तरीक़ा बता देता हूँ। इंशाअल्लाह आपकी हिचकी टिक जाएगी। तो पहले हिचकी आते ही तुरंत आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा तैयब पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह आपकी हिचकी टिक जाएगी। पढ़ने का तरीक़ा बस इतना ही है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कलमा पढ़ लिया करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। यह पढ़ने से दूसरी हिचकी नहीं आएगी, टिक जाएगी इंशाअल्लाह।